हेलो। नमस्ते अंकल। नमस्ते, कौन? फ्री हैं 2 मिनट? हाँ बताइए, क्या हुआ? मैं बउआ बोल रहा हूँ। अच्छा, हाँ बता बेटा। मैं कह रहा था कि मैं वादियों में घूमने आया हूँ। अच्छा, गर्मी की छुट्टी चल रही है ना पापा की स्कूल की। तेरा पापा स्कूल में पढ़ता है? पढ़ते नहीं है, चपरासी हैं, घंटी बजाते हैं छुट्टी जब होती है। अच्छा, छुट्टी करा दी पापा की? हमारे खुद का स्कूल है, मेरे ही नाम पे, बउआ इंटरनेशनल। अच्छा, हाँ, तो बाप को चपरासी रख लिया? आपको चपड़ा क्या है ना, बचपन से बहुत बजाते थे मुझे। अच्छा, जैसे मेरे नाम पे स्कूल खरीदा, मैंने बोला अब तुम घंटी बजाओ। लो ये तो तुम बहुत ज्यादा कमीनापन वाला काम किया कमीना बबुआ बन तुमने। नहीं है, मेरी बात सुनिए। फोन रखो फोन था। नहीं हेलो, हाँ, मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं। क्या बता रहे हो? क्या पहाड़ में जब मैं वादियों में आया हूँ ना, हाँ, यहाँ कोई छुपा हुआ है पहाड़ों में। तो हम क्या करें? मैं जब कुछ बोल रहा हूँ तो वो भी दोहरा रहा है। तो हम क्या क्या हम क्या बोल अच्छा, रहे फोन रखो, फोन रखो, फोन रखो, अच्छा, फोन रखो। कौन है पहाड़ में? 1 मिनट जरा, मैं चिल्ला आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सुनिए आप। हाँ, 1 सेकंड। हेलो हेलो हेलो। अबे गधे, ए- बाहर में आवाज आती है ऐसे नहीं फोन बोलना है, फोन रख यार, नहीं बोलना, फोन रख। हेलो। अबे तुम्हारा दिमाग खराब है क्या, बेवकूफ क्यों वाला? ऐसा बोल रही बउआ बोल रहा हूँ मैं। इसी बोले बउआ फोन है बेटा, ना बेवकूफ बोलो मेरे पापा को चलेगा, मेट का औलाद क्यों बोल रहे हो? फोन रख, फोन रख, फोन रख। वादियों में आवाज आ रही, कोई छुपा है? कहाँ पे छुपा है? छुपा है? आप चिल्ला के देखो ना, कह तो रहा हूँ। चिल्ला रहे, बोलो। 1 बोलो। सेकंड 1 सेकंड, हाँ। मैं फोन लाउड स्पीकर पे रख रहा हूँ, आप चिल्लाइए। हाँ, 1 सेकंड बोलिए। हेलो। हेलो हेलो हेलो। कौन बोल रहा है? तेरा बाप तेरा बाप तेरा बाप। के फोन रख, फालतू एक फोन रख। गंदा बोल रहे हैं आप, गंदा क्यों बोल रहे हैं? लेकिन इज्जत गंदा का बर्बाद कर आप इज्जत से बोलिए, वो इज्जत से जवाब देगा। फोन रख। एक बार अंकिल सॉरी, मैं फोन रख दूंगा। एक बार पूछिए हेलो तो बोलिए हेलो हेलो। हेलो, हेलो हेलो हेलो। कौन बोल रहा है? तेरा बाप तेरा बाप तेरा बाप। फोन रख गंदी बात गंदी बात गंदी बात। इस पेज को सब्सक्राइब करो और यहाँ का घंटी का आइकन है ना, घंटी बजा दो, ठीक है? सारा बउआ यहाँ सुनते रहो। नमस्ते अंकिल, मैं बोल रहा हूँ।